रीवा शहर में इन दिनों बेवफा चाय वाला छाया ही हुआ था कि इतने में रीवा के मार्केट में बेवफा समोसे वाले ने एंट्री मार ली है। कहानी लगभग मिलती जुलती है। प्राइवेट नौकरी छोड़कर प्यार में धोखा खाने के बाद बेवफा समोसा वाले ने रीवा समांतिराहा आदित्य होटल के पास बेवफा समोसे नाम से दुकान खोल ली है। दरअसल पिछले कुछ सालों से चाय की दुकानों के अलग अलग नाम पूरे देश में मशहूर हुए और अब चाय के दुकानों के अलावा समोसे की दुकानों के यूनिक नाम रखे जा रहे हैं। इनमें से एक नाम रीवा में मशहूर हुआ जिसका नाम है बेवफा समोसे की दुकान। दरअसल युवा नए नए स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं। अब तक ग्रेजुएट चाय वाली से लेकर एमबीए चाय वाला, न जाने कितने स्टार्टअप चाय को लेकर खुल चुके हैं। ठीक उसी तरह रीवा में बेवफा चाय की चुस्की लोगों को खूब पसंद आ रही थी और अब लोग चटकारे लेकर रीवा के समान तिराहा में लगने वाले बेवफा के समोसे खूब खा रहे हैं। यह दुकान जब से रीवा में खुली है तब से सुर्खियों में बनी हुई है। एक युवक ने प्यार में धोखा खाने के बाद बेवफा समोसे वाला के नाम से दुकान खोली है। खास बात यह है कि इस दुकान में प्रेमी जोड़े और प्यार में धोखा खाने वाले दिलजलों के लिए विशेष छूट उपलब्ध है। उन्हें 10 रुपए में समोसे खिलाए जाते हैं। इनके यहाँ के समोसे को लोग खूब पसंद कर रहे हैं और कई वैरायटी में भी यहाँ समोसे मिलते हैं जिसमें रायता समोसा सबसे फेमस है। इसके अलावा मटर समोसा और दही समोसा भी लोग खूब खाते हैं। समोसा के अलावा साथ साथ चटनी को लोग खूब पसंद कर रहे हैं। अमचूर की चटनी के अलावा टमाटर की चटनी से समोसे के स्वाद को बढ़ाया जा रहा है। लोग गर्मी के दिनों में भी इस स्वादिष्ट समोसे के स्वाद को चखने में परहेज नहीं कर रहे हैं। पहले तो मैं जॉब करता था मुंबई सिनेमा में, उसके बाद मैंने लोगों पर भरोसा किया। लोग जिसके ऊपर आदमी भरोसा करता है उसने मेरा भरोसा तोड़ दिया, तो मैंने बेवफा समोसा वाले के नाम से दुकान खोला। तो इसका रीज़न ये है कि मैं छूट भी देता हूँ प्यार में धोखा खाए लोगों के लिए 10 रुपये है समोसा, और प्रेम जोड़ों के लिए 15 रुपये है समोसा। और उसके बाद मैंने प्यार भी करता था किसी लड़की से, उसने मुझे प्यार में धोखा दिया। उसने पहले मेरा भरोसा जीतने के बाद उसने मुझे धोखा दिया। मैं उस पर बहुत भरोसा करता था, उसने मेरा भरोसा तोड़ा, इसीलिए मैं बेवफा सनम के नाम से दुकान खोल लिया।